से अभी वातावरण बदल हो जाता है तो काफ़ी सांस की प्रॉब्लम, सर्दी खांसी, साइनस, आँखों की प्रॉब्लम्स, दमा, सीओपीडी के जिनको काला दमा बोलते हैं उनको भी बहुत प्रॉब्लम होती है। फिर इन्फेक्शंस होकर निमोनिया, ये भी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। स्किन के भी फंगल इन्फेक्शंस हो रहे। तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, तो पोल्यूशन। जो पोल्यूशन जो बढ़ गया है तो उसकी वजह से उसके जो पार्टिकल्स जब परागकणों के ऊपर बैठते हैं तो उसकी पोटेंसी बढ़ा देते हैं। तो ये पोलन सोरे काफ़ी किलोमीटर उड़ के आते हैं। जैसे ही ये क्लाउडी, जो डार्क ढगाड़ वातावरण जो बोलते हैं, उस तरह से होता है तो ये डस्ट और पोलन्स बहुत पैमाने में ऊपर खींचे जाते हैं। फिर उनके पार्टिकल्स और छोटे होके प्रेशर से नीचे आ चले जाते हैं, तो इससे और भी प्रॉब्लम होती है। जैसे जैसे गाड़ियाँ बढ़ती जाएगी, जितना कंस्ट्रक्शन बढ़ते जाएगा तो उतने ये प्रॉब्लम इसकी और बढ़ने वाली है। तो हमें स्पेसिफिक टेस्ट करके ये जो परागकण है, ये धूल के कीटाणु, डस्ट माइट्स होते हैं, फंगस जो आते हैं कहीं पे भी, इनकी जो एलर्जी होती रहती है उसके ऊपर अगर डिसेंसिटाइज करते हैं, उसके ऊपर एलर्जी वैक्सीन या इम्यूनोथेरेपी, तो फिर लॉन्ग टर्म फ़ायदा होता है। और फिर सिंपल प्रिकॉशंस भी ले सकते हैं। नाक धोना अच्छी तरह से, नेजल वॉश बोलते हैं, या नाक को हमेशा बाहर छींकना, अंदर नहीं खींचना है। और जो डस्टिंग वगैरह करते हैं उसकी जगह पे वैक्यूम क्लीनर या वेट मॉपिंग। फिर कार एसी में पोलन फिल्टर बिठाना। तो जब टेस्ट होने के बाद एग्जैक्टली पता चल जाएगा किस चीज़ों से, तो काफ़ी फ़ायदा होता है।